लालामुसा में धामा फाटक की मरम्मत के मनाज़र मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, जहां महकमा रेलवे के अफसरान की बदइंतज़ामी की वजह से शहर से मुल्हिका दर्जनों देहात का ज़मीनी रास्ता मुनक़ता हो चुका है। एग्जैक्ट न्यूज़ के नाज़रीन को बताते चलें कि इस वक्त आप लालामुसा में धामा फाटक की मरम्मत के मनाज़र मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं, जहां महकमा रेलवे के अफसरान की बदइंतज़ामी की वजह से शहर से मुल्हिका दर्जनों देहात का ज़मीनी रास्ता मुनक़ता हो चुका है, जिसके साथ साथ हज़ारों राहगीरों, तलबा तालबात और ट्रांसपोर्टर्स को शदीद मुश्किलात का सामना है। लालामुसा में एग्जैक्ट न्यूज़ के नुमाइंदा के मुताबिक धामा रेलवे फाटक जो ट्रेनों की आमदोरफ्त के वक्त बंद कर दिया जाता है, मरम्मत के काम में सुस्ती और गफलत की वजह से फाटक कई रोज से बंद है। अलावादी अवाम अन्नास की जानिब से रेलवे लाइन को अबूर करने के मनाज़र में शहरियों की गफलत और गैर ज़िम्मेदाराना रवैये को भी देखा जा सकता है, जो किसी वक्त भी किसी संगीन हादसे का सबब बन सकता है। अवामी हलकों ने रेलवे के आला हुकाम से मरम्मत के काम को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा किया है।